दोस्तों आज हम इस गुड़िया को बिल्कुल ही रिन्यू करने वाले हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं कितनी गंदी लगी पड़ी है। पहले तो दोस्तों हम इसके सारे पुर्जे अलग कर देंगे। पुर्जे अलग करने के बाद दोस्तों हम इसको अच्छी तरह पानी में धोना शुरू हो जाएंगे। पानी में धोने के बाद दोस्तों हम इसको अच्छी तरह से चमका देंगे। फिर दोस्तों इसके जो है बालों को अच्छी तरह से साफ कर लेंगे। फिर दोस्तों हम इसके दूसरे जो पुर्जे हैं वो भी अच्छी तरह साफ कर लेंगे। फिर दोस्तों हम इसका जो है लहंगा बनाना शुरू हो जाएंगे। लहंगा बनाने के बाद दोस्तों हम इसको सिलाई करना भी शुरू हो जाएंगे। दोस्तों इसको सिलाई करके हम जो है इसको मेकअप करना शुरू हो जाएंगे। मेकअप करने के बाद दोस्तों हम इसके सारे पार्ट्स अच्छी तरह जोड़ देंगे। फिर दोस्तों हम इसको कपड़े पहना देंगे। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।